बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह। लाहौर में सख्त गर्मी के बाद तो अल्लाह ताला ने मेहरबानी फरमाई है। हवा भी ठंडी चल रही है और उसके साथ बारिश भी आ गई है। अब मौसम बहुत ही खुशगवार हो गया है और इस वक्त उसे एंजॉय किया जा रहा है। बहुत ज़बरदस्त मौसम हो गया जी, आप देख सकते हैं। बादल भी आए हुए हैं और ये बारिश भी हो रही है इस वक्त। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मौसम अच्छा हो गया। शदीद गर्मी थी सुबह, हबस, और उसके साथ ही वापडा की बहुत बड़ी मेहरबानी। 7 घंटे से इस वक्त लाइट नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर करम फरमाया। हवा भी ठंडी चल गई और उसके साथ बारिश भी हो गई और मौसम खुशगवार हो गया। माशाअल्लाह जी माशाअल्लाह, शुक्र है।